वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं नज़ले खांसी जुकाम की दवाई जिसका नाम लाउक सपिस्ता है। ये किस तरह की दवाई है और इसको कैसे इस्तेमाल किया जाता है, इसके बारे में हम पूरी जानकारी देने वाले हैं। वीडियो शुरू करने से पहले कहना चाहूँगा, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों जानते हैं लाउक सपिस्ता के फ़ायदे के बारे में। लाउक सपिस्ता एक यूनानी औषधि है जो नज़ले जुकाम खांसी को दूर करने के लिए बहुत ही फायदेमंद साबित होता है। दोस्तों नज़ले जुकाम खांसी कितना भी पुराने से पुराना हो, अगर आप लाउक सपिस्ता का सेवन करते हैं तो आपको पुराने से पुराना नज़ला जुकाम खांसी से निजात मिल जाती है। तो दोस्तों देखते हैं लाउक सपिस्ता के किन किन फार्मूले से तैयार किया गया है। इसमें असूस, बिदाना, उन्नाब, तुकमे खसखस, सपिस्तान, तुकमे खदमी, तुकमे खुब्बाजी, पोस्त खसखस, मगजे बादाम शरीन, कतीरा सफ़ेद, रब्बे सूज, ये इसके फार्मूले हैं। और हाँ, इसमें मिश्री का भी इस्तेमाल किया गया है जो गले के लिए फ़ायदेमंद होता है। एक बार फिर बता देता हूँ ये किन किन बीमारी में लाया जाता है। जिसको नज़ला जुकाम खांसी, गले में टॉन्सिल, गले में खराश, गले की सूजन, गले में इन्फेक्शन की जो भी बीमारी है, इस तरह की बीमारी में ये लाजवाब काम करती है। पुराने से पुराने खांसी हो, चाहे वो बलगमी हो चाहे वो सूखी हो। इसके अलावा बलगम जो फेफड़ों में जम जाता है, इसका मेन काम मैं आपको बता देता हूँ। फेफड़ों में जो बलगम जम जाता है उसको तोड़कर बाहर निकालता है। ये जो बलगम का तोड़ने का इसका काम है, जब आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो आपको महसूस देगा कि ये लेते ही फ़ौरन काम करती है। ये बहुत अच्छी दवाई है, बलगम तोड़ना शुरू कर देती है और आपको लगेगा खांसी और बढ़ गई है। कि जब बलगम निकल रहा है उनको महसूस देता है कि जैसे दवाई ने और भी नुकसान कर दिया हो और भी खांसी हो गई है, बलगम और निकल रहा है। लाउक सपिस्ता के इस्तेमाल से जमा हुआ कफ बाहर आ जाता है, जिससे बाद में आपको काफ़ी आराम देखने को मिलता है। अलावा ये पेट भी साफ करती है, पेट में जो थोड़ी बहुत परेशानी है उसको भी ये ठीक कर दिया है। तो दोस्तों बात कर लेते हैं इसके इस्तेमाल और प्राइस के बारे में। तो दोस्तों ये 5 से 10 ग्राम हल्के गर्म पानी से रात में ले। बात कर लेते हैं इसके प्राइस के बारे में। ये हमदर्द कंपनी 150 ग्राम में 145 रुपये का आता है। लौक एक चटनी की तरह का होता है, ये माजून नहीं होता, लौक चटनी को ही कहते हैं जिसको चाटा जा सकता है। इसके साथ मैं परहेज बता देता हूँ, इसमें ठंडी चीज़ खट्टी चीज़ों को परहेज करना होता है। तो सारी जानकारी मैंने आपको दे दी है। जाने से पहले एक बार फिर कहना चाहूँगा, मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट्स करें और दोस्तों में शेयर करें। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।